कैसा लगेगा अगर आपका फोन टूटने के बाद खुद रिपेयर हो जाए। वाह। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हो। एक कंपनी है जो एक ऐसे ग्लास पर काम कर रही है जो टूटने के बाद खुद से रिपेयर हो जाएगा और इस टेक्नोलॉजी से आपको अपने स्मार्टफोन की डिस्प्ले भी नहीं चेंज करवानी पड़ेगी। ये टेक्नोलॉजी थोड़ी हैरान कर देने वाली है, बट ये टेक्नोलॉजी बहुत जल्द स्मार्टफोन्स में आने वाली है और एक कंपनी से लाने वाली है जिसका नाम है कॉर्निंग। ये वही कंपनी है जो गोरिल्ला ग्लास और सेरेमिक्स बनाती है। जी हाँ, वही गोरिल्ला ग्लास जो आपके स्मार्टफोन में यूज होता है। इस टेक्नोलॉजी से अगर आप भी हैरान हुए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।